ये तो सुना ही होगा कि जब कोई याद करता है तो हिचकी आती है, पर क्या ये बात सच है? चलिए जानते हैं। देखिए, आखिर हिचकी आने का कारण कुछ और ही होता है। हमारे स्टमक के ऊपर एक ऑर्गन होता है जिसका नाम होता है डायफ्राम। जब हम सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर-नीचे होता है। जब हम जल्दी-जल्दी खाना खा लेते हैं और जब पेट फूल जाता है तो डायफ्राम अच्छे से ऊपर-नीचे नहीं हो पाता, जिसके कारण हमारी जो गले में मसल्स होती है, जिसे एपिग्लोटिस कहते हैं, जो सांस नली और भोजन की नली को बंद और खोलती है, उस वो तेज़ी से खुलने और बंद होने लगती है, जिसके कारण हिचकी यानी हिकअप्स आते हैं। डू सब्सक्राइब।